हेलो गाइस, वेलकम बैक टू लिटरेचर क्लासेस. दिस इज अभिलाषा यादव. गाइस, टुडे आई एम गोइंग टू डिस्कस द वेरी इंपॉर्टेंट नॉवल ऑफ एन इंडियन नॉवलिस्ट आर के नारायण. आर के नारायण हु इज वन ऑफ द ट्रियो ऑफ इंग्लिश लिटरेचर. इन दैट ट्रियो राजा राव, मुल्क राजानन एंड अहमद अली इज ऑल्सो कंसिडर्ड एज द ग्रेट इंडियन नॉवलिस्ट. आर के नारायण इज ऑल्सो कॉल्ड रीजनल नॉवलिस्ट. गाइज, इन दिस वीडियो लेक्चर आई एम गोइंग टू डिस्कस द समरी ऑफ द नॉवल रिटन बाई आर के नारायण. द नॉवल इज द डार्क रूम. द डार्क रूम विच इज पब्लिश्ड इन 1938. So guys, I shall discuss the summary of this novel with their characters, with the characters. So without doing a further delay, let's move right into the topic. So The Dark Room. The Dark Room is a novel by R. K. Narayan, published in 1938. This is a novel which is set in Malgudi. Where it is set? It is set in Malgudi, which is, Malgudi is known as the fictional town of R. K. Narayan. R. K. Narayan chosen a fictional place to set his novels, to set his short stories. And this is one of the novel which is also set in the Malgudi. The Dark Room. As you are listening the title, or as you are watching this, the title, The Dark Room, it symbolizes something. The dark room, the darkness is the symbol of what? The darkness means there is nothing. When we cannot see anything, when we cannot live, when we cannot think beyond, then it is darkness. So there is a darkness in the life of a lady. This is the story of a lady. This is the story of a suffering of a lady, or you can say this is a story of a domestic disharmony. We shall see in this novel that how much a lady can suffer. And this is a story of a typical Indian lady. So much patient lady. This is a lady who is so much patient, so much calming. And when she is not able to bear anything, that time she burst out. So all these things has been happened with her. We shall see these things in this video. So the dark room, it is set in a fictional town, Malgudi, which is in South India. Where it is? In South India means R. K. Narayan is a regional novelist and he basically talks about South India. Next, it was published in 1938 in Great Britain. Where it is published? In Great Britain by Macmillan and Limited, London. Okay, next, the first Indian edition came out in 1956. Means that this Dark Room is published twice, first in Great Britain in 1938 and next in 1956. This was an Indian edition. So this Dark Room presents a picture of domestic disharmony. What it presents? It presents the domestic disharmony of a family. Ramani. Ramani is the main character of this novel. Who is the main character? Ramani is the, I can say Ramani is the main character because he is suppressing his wife. He is
suppressing his wife. So Ramani is the main character. He is the office secretary of a company which is known as Englandia Insurance Company. Okay, so Ramani जो है वो एक company में काम करता है जिसका नाम है Englandia Insurance Company. ये उसमें काम करता है और इसकी wife जो है उसका क्या नाम है सावित्री. सावित्री जो है वो रमनी की वाइफ है. ये दोनों एक मैरिड कपल हैं और ये लोग कहाँ रहते हैं, मालगुड़ी में रहते हैं. जिस रमनी है वो बहुत बहुत ज़्यादा एरोगेंट है एंड ही लिव्स हिज लाइफ अकॉर्डिंग टू हिज ओन व्यूज, अकॉर्डिंग टू हिज ओन स्टाइल. ही इज़ नेवर रेडी टू लिसन एनीवन. And whatever he felt in his office, whatever the problem he faces in the office, all the things he burst out in his house to his wife Savitri. उसको जो भी problem वो जो भी office में अपने face करता है वो सारी problems को वो कहीं ना कहीं तो उसको बाहर निकालना ही पड़ेगा. तो सारी वो सारा जो गुस्सा है, arrogance है, जो भी उसका है वो office में तो उसकी चलती नहीं है, तो क्या करता है वो अपने घर में अपनी वाइफ सावित्री के ऊपर सारा कुछ निकालता है. ठीक है, देर आर सम पीपल हु आर हैविंग दिस टाइप ऑफ नेचर. इफ दे आर नॉट एबल टू टॉक आउट ऑफ द हाउस, दे ऑब्वियसली दे विल डू दैट इन द हाउस. सो सेम थिंग ही इज डूइंग. ही गवर्न्स हिज हाउस अकॉर्डिंग टू हिज ओन sweet will. He is never ready to listen anyone, even his wife Savitri. Clear? So he is always irritable person, and the house in which he was living, the atmosphere of his house mostly is gloomy. Clear? But Savitri is tolerating all the things. Whatever he does, whatever the violence he does with his wife Savitri, she accepts readily all the things. She accept without any बिना किसी भी मतलब क्या कह सकते हैं, बिना किसी कुछ भी बोले, बिना कुछ कहे, बिना कुछ एक्सप्रेस किए वो उसका सारा गुस्सा, सारा जो भी वो एरोगेंस दिखाता है वो सारा उसका बेयर करती है. सावित्री के जो है 3 चिल्ड्रेन हैं, कमला, सुमंती और बाबू. कमला, सुमंती और बाबू ये 3 इसके इन दोनों के बच्चे हैं जो कि इसके साथ में रहते हैं. और जो रमनी है वो अपने बच्चों के साथ भी बहुत ज़्यादा अजीब सा बिहेव करता है, उनके साथ भी अच्छा बिहेव नहीं करता. हियर जो सावित्री है वो एकदम ट्रेडिशनल इंडियन वुमेन दिखाई गई है, जो कि क्या है उसका जो डार्क रूम है वो क्या है, उसका किचन, उसका हाउस, उसका क्या है डार्क रूम है. वो एकदम साइलेंट सफरर है वो, और बहुत ज़्यादा सेक्रीफाइजिंग इंडियन वाइफ है. कैसी है, साइलेंट सफरर है और साथ में एक सेक्रीफाइजिंग इंडियन वाइफ है. वो बहुत सुंदर है सावित्री जो है, वो एक ब्यूटीफुल लेडी है और टोटली डिवोटेड है अपने हस्बैंड पे. व्हाई, बिकॉज शी इज़ अ हाउस वाइफ एंड शी कैन नॉट डू अगेंस्ट हिम एनीथिंग. सावित्री जो है वो बिल्कुल भी कुछ नहीं कर सकती अपने हस्बैंड के अगेंस्ट. व्हाई, बिकॉज शी इज़ अ हाउस वाइफ. वो एक हाउस वाइफ है, वो टोटली अपने हस्बैंड पे डिपेंड करती है और वो नहीं चाहती कि उसके घर में कोई कलह हो, कोई झगड़ा हो, कोई बात हो. तो वो अगर वो मारता है, उसको पीटता है या गुस्सा करता है या कुछ भी कहता है, वो सब कुछ जो है बहुत सिंपली, बहुत साइलेंटली वो उस चीज़ को बेयर करती रहती है. अब क्या होता है, इसी तरह से वो अपनी लाइफ को जी रही थी और उसके जो बच्चे होते हैं वो भी इसी तरीके से उसका, वो अपने रमणी जो है वो अपने बच्चों पे भी ध्यान नहीं देता है और उनको भी वो उस तरह का लव या अफेक्शन या यू कैन से वो किसी तरह का भी अट्रैक्शन उसका उसके बच्चों पे भी नहीं होता है. और वो किसी को भी उस तरीके से नहीं ट्रीट करता जैसे कि उसको, मतलब ना ही उसको कोई फादरली लव देता है उनके अपने बच्चों को, ना ही अपनी वाइफ को एक वाइफ का लव देता, कुछ नहीं करता और ना ही किसी पर वो ज़्यादा ध्यान देता है. अब धीरे धीरे इसी तरीके से लाइफ उसकी चल रही होती है. कुछ दिनों के बाद अब, और शादी के जो है 15 ईयर्स हो चुके हैं,
आफ्टर द 15 ईयर्स, दिस इज द स्टोरी ऑफ द 15 ईयर्स. ठीक है, अब धीरे धीरे इसी तरीके से लाइफ चल रही है, वो सब कुछ बेयर कर रही है, वो उसका उसके लिए बहुत बहुत सुंदर सी लेडी है, उसके लिए खाना बनाती है, सारा कुछ उसका जो भी करना होता है एक इंडियन वाइफ को, वो अपने हस्बैंड के लिए सारा कुछ करती है. यही करते करते लाइफ चल रही थी और एक नए कैरेक्टर की एंट्री होती है इसमें. वो नया कैरेक्टर कौन है? शांताबाई. इस नॉवल में एक कैरेक्टर न्यू एंटर कर रहा है, शांताबाई. शांताबाई कौन है? शांताबाई जो है वो रमणी के की ऑफिस में कलीग है. शांताबाई जिसने अपने हस्बैंड को छोड़ दिया है. वाई? क्योंकि उस वो जो है अपने हस्बैंड को टॉलरेट नहीं कर पा रही थी, उनके दोनों के बीच में कुछ अनबन थी बहुत ज़्यादा, जिसकी वजह से उसने उसको लीव कर दिया था. अब वो एक फ्री लाइफ जी रही थी, अपना इंडिपेंडेंट लेडी थी और वो अपनी जॉब करती थी, पैसा कमाती थी और अपने आराम से रहती थी. बट शी इज़ फ्लर्टिंग लेडी, फ्लर्ट करती थी. तो वो क्या था कि वो ऑफिस में सभी से बात करती थी, सभी से बोलती थी और सबसे ही बात करती थी. रमणी को सारा कुछ उसके कैरेक्टर के बारे में, शांताबाई के बारे में पता होता है, बट उसके बावजूद ही इज़ नॉट एबल टू लीव हिमसेल्फ. मतलब वो अपने आप को नहीं रोक पाता है, ही कैन नॉट, ही इज़ नॉट एबल टू स्टॉप हिम टू अट्रैक्ट वर्ड्स हर. वो अपने आप को उसकी तरफ अट्रैक्ट होते हुए रोक नहीं पाता है, मतलब उसका अट्रैक्शन हो जाता है उसकी तरफ से. और वो अट्रैक्शन कैसा होता है? फिजिकल अट्रैक्शन होता है. फिजिकल अट्रैक्शन इन द सेंस कि अब वो क्या करता है, उसके साथ में बहुत समय बिताने लगता है. किसके साथ में? शांताबाई, हु इज़ द कलीग ऑफ रमणी. ऑफिस में उसके साथ रहता है और उसके घर भी आना जाना धीरे धीरे शुरू कर देता है. और इवन कुछ दिनों के बाद वो उसके साथ में डे नाइट स्पेंड करने लगता है, डे नाइट स्पेंड करने लगता है. और इस चीज़ से सावित्री बहुत ज़्यादा ट्रबल्ड है, बहुत ज़्यादा परेशान है कि रमणी आजकल कहाँ रहता है और क्या करता रहता है, क्या बात है, और वो मुझसे बात भी नहीं करता है और आता है चला जाता है, कभी आता है कभी घर भी नहीं आता है. तो वो क्या करता रहता है और कहाँ रहता है? शी वॉज़ फीलिंग दैट एंड शी वॉज़ इन वेरी वेरी मच ट्रबलसम कंडीशन. सो वो क्या करती है, वो बहुत ज़्यादा परेशान रहती है और अपने आप में, मतलब अपने आप से लड़ती रहती है अंदर अंदर. उसकी एक फ्रेंड है, शी इज़ अ टीचर, गंगू. गंगू इज अ टीचर. शी केम टू हर हाउस एंड शी टेल्स हर. वो उसको बताती है, गंगू जो कि क्या है, प्रोफेशनली एक टीचर है और बहुत ज़्यादा टॉकेटिव लेडी है. वो क्या करती है, वो इसे सावित्री से बात करती है, सावित्री से बात करती है और सावित्री को रमणी के बारे में बताती है कि शांताबाई की जो कंपनी है उस कंपनी में एक लेडी काम करती है जिसका एक इंग्लैंडिया इंश्योरेंस कंपनी जो कि रमणी की कंपनी है जिसमें रमणी काम करता है, उसी कंपनी में एक लेडी काम कर रही है जिसका नाम है शांताबाई. जो रमणी है उसका शांताबाई से अफेयर हो गया है, इसी वजह से वो ज़्यादा से ज़्यादा समय शांताबाई के साथ में बिताता है, इसी वजह से वो डे नाइट घर पे नहीं आता, कभी आता है कभी लेट आता है कभी नहीं आता है. इस तरह की एक्टिविटीज़ वो इसी वजह से कर रहा है क्योंकि वो उसकी तरफ अट्रैक्टेड है. तो ये जब गंगू की बात सुनती है सावित्री, तो उसको लगता है कि कोई बात नहीं, हो सकता है मैं इतनी ज़्यादा सुंदर अब नहीं रही हूँ या अब मैं उतनी अच्छी नहीं लगती हूँ क्योंकि मैं घर के कामों में बिज़ी रहती हूँ, मेरे बड़े बड़े बच्चे भी हो गए हैं, हो सकता है मैं अब उतनी सुंदर ना लगती हूँ या मैं उतना अच्छे से उस ट्रीट ना कर पा रही हूँ अपने हस्बैंड को और वो जो चाहता है वो मैं उसके लिए नहीं कर पा रही हूँ. तो इस तरीके का वो सोचती है बट कि और उसको ब्लेम नहीं करती, किसको? अपने हस्बैंड को. गंगू वहाँ से चली जाती है. अब वो सोचती है कि मैं क्या करूँ, वो इन सब चीज़ों को, उसको अपने ऊपर दया आती है, वो सोचती है मैं क्या करूं और मैं कैसे अपनी लाइफ को सुधारूं. एंड शी वॉज लिविंग अ वेरी पैथेटिक लाइफ. बहुत ज़्यादा वो परेशान है और वो चाहती है कि शी कैन रिसीव बाय हुक और बाय क्रूक, शी कैन रिसीव द लव विच शी हैज़ रिसीव्ड अर्लियर इन हर मैरिड लाइफ. अर्लियर मीन्स the days of her life when she got married. She is urging the days, she is urging for the days, the married, her days which she spent with her husband Ramani, earlier days, earlier
डेज ऑफ हर मैरिज. सो उसको क्या लगता है कि वो उसी तरीके से उसको ट्रीट करे जैसे कि वो शादी के कुछ दिनों में, मतलब शादी के हफ्तों में वो उसे किया करता था, उसी तरीके का ट्रीटमेंट अब वो फिर से करने लगे. रमणी इस तरह का वो सोचने लगती है. वो कहती है कि ठीक है कोई बात नहीं, अगर वो ऐसे नहीं अट्रैक्ट हो रहा या उसको नहीं समझ आ रहा तो मैं क्या करती हूँ, मैं अपने आप को सुधारती हूँ, मैं अपने आप को संवारने की कोशिश करती हूँ, मैं खुद को सजाऊंगी, अच्छे से रखूंगी और मैं उसका दिल फिर से जीतूंगी. ये सब चीज़ें उसके मन में होती हैं. और जो उसके लाइफ में गैप था वो क्या था, लव. लव का ही गैप था उसके लाइफ में. अब उसने सारा कुछ प्लान किया कि मैं जब रमणी आएगा तो मैं ऐसे करूँगी, ऐसे बात करूँगी और उसको इस तरह से अट्रैक्ट करूँगी और उसको अपना लव दिखाऊँगी और उसको उसका दिल जीतने की कोशिश करूँगी. ये सारी चीज़ें वो सोचती है. बट व्हेन रमणी केम दैट टाइम शी इज़ फुल ऑफ एंगर. व्हेन शी सीज हर हिम शी इज़ फुल ऑफ एंगर. वो गुस्से से भर जाती है, गुस्से से भर जाती है. एंड ऑल हर ड्रीम्स गॉट शैटर्ड. उसके उसका इतना ज़्यादा गुस्सा आता है उसको देख करके कि वो अपने आप को रोक नहीं पाती. और शी सेड डोंट ट्राई टू टच मी, डोंट ट्राई टू टच माई बॉडी. वाई शी सेइंग, शी इज थिंकिंग इन हर माइंड दैट ओनली अ बॉडी विच आई हैव दैट इज माइंड, आई कैन से दिस इज माइंड एंड नेवर द थिंग्स. And there is nothing for which I can say this is mine. Only my body is mine. मतलब वो कहती है कि जो मेरा शरीर है इसको ही मैं अपना कह सकती हूँ. क्यों? क्योंकि इस दुनिया में जो लेडी है, जो एक वुमेन है, उसका कोई घर नहीं होता, उसका कोई घर नहीं होता. शी इज थिंकिंग दैट कि उसका कोई घर नहीं होता है. जब वो पैदा होती है, जब वो बर्थ लेती है तो वो अपने फादर के घर पे रहती है, और जब उसकी मैरिज हो जाती है तो वो अपने हस्बैंड के घर पे रहती है, जब उसके बच्चे हो जाते हैं तो क्या करती है, अपने बच्चों के घर पे रहती है. सो देयर इज़ नो हाउस फॉर विच शी कैन से दिस इज माइन. सो इस तरह से वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है, बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है. और अपने आप को, मतलब वो जो भी उसके मन में आता वो उसको बोल देती है. और बोलने के बाद में इतना गुस्सा आता है कि वो घर से बाहर निकल जाती है. घर से बाहर निकल जाने के बाद में अब और उसे क्या बोलती है कि यू आर इम्प्योर, यू आर डर्टी मैन, आई कैन नॉट लिव विद यू. ओके, सो उसका इतना ज़्यादा दिल भर जाता है कि वो ये सारी चीज़ें सोचने लगती है. आफ्टर दैट वो यहाँ घर से बाहर निकल जाती है और इतना ज़्यादा परेशान हो जाती है, उसको लगता है अब देर इज़ नथिंग, देर इज़ नथिंग फॉर विच आई कैन लिव. सो शी डिसाइड्स टू डू सुसाइड. वो सुसाइड करने का डिसाइड करती है और वहाँ से निकल जाती है और सरयू रिवर में कूद जाती है. सरयू रिवर में कूद जाने के बाद में वो जब कूद जाती है तो वो जो है डूबने लगती है. डूबते डूबते एक कैरेक्टर आता है, एक कैरेक्टर की एंट्री हो रही है इस नॉवल में जिसका नाम है मरी. मरी जो कि एक ब्लैक स्मिथ और बर्गलर है. मरी इज़ अ ब्लैक स्मिथ एंड ऑल्सो अ बर्गलर. मरी क्या करता है कि इसको बचा लेता है. रिवर में उसको दिख जाती है सावित्री, उसको बचा लेता है और उसको किनारे पर ला करके अपने घर ले जाता है. अपने घर ले जाता है, वहाँ उसको मिलवाता है अपनी वाइफ पोनी से. पोनी जो कि मरी की वाइफ है, मैरी और मरी कैंसे, मरी भी कह सकते हैं, मैरी भी कह सकते हैं. तो जो मरी है उस वो अपनी वाइफ पोनी से मिलवाता है. और उसके बाद में पोनी उसे पूछती है why have you decided टू डू सुसाइड, why are you attempting suicide, तुम सुसाइड क्यों करना चाहती हो, ऐसी क्या प्रॉब्लम है जिससे तुम फ्रस्ट्रेट हो गई हो, परेशान हो गई हो और तुम्हें कोई रास्ता नहीं मिला. देन शी सेज, वो कहती है कि मेरे पास कुछ नहीं है, मेरा जो हस्बैंड है वो इस तरीके का, वो सारी अपनी स्टोरी सुनाती है अपने हस्बैंड की और अपने बच्चों के बारे में बताती है कि वो मेरा हस्बैंड इस तरीके का है और वो जो मेरे बच्चे हैं वो भी इस तरीके का सहन करते हैं. तो वो कहती है कि वाई नॉट श्योर, अगर तुम्हें इतनी ही प्रॉब्लम है तो तुम उस घर को छोड़ करके कहीं और रह सकती हो, अपनी इंडिपेंडेंट लाइफ जियो, तुम कुछ कमाओ, कुछ ऐसा करो जिससे कि तुम सेल्फली अपना मतलब खुद अपना खर्चा कर सको, खुद कमा सको और आराम से अपनी ज़िंदगी अपने अकॉर्डिंग जी सको. तो उसने क्या कहा, उसने सजेस्ट किया तुम एक मंदिर, मतलब इस मंदिर में रह सकती हो, एक पास के मंदिर में बोलती है, यहाँ तुम रह सकती हो और यहाँ पर रह करके तुम
अगर तुम्हें अपने हस्बैंड की सारी प्रॉब्लम्स बर्दाश्त नहीं हो रही हैं तो तुम इस टेम्पल में रहो और यहाँ पर रह करके अपना गुजारा कर सकती हो, तुम्हें इतना तो मिल जाएगा जिससे कि तुम खा सकती हो आराम से। ये सारी चीज़ें उसको पता, उसको पोनी और मरी बताते हैं तो उसको समझ में आता है कि हाँ मैं ऐसा कर सकती हूँ, तो वो अपनी लाइफ को उसी विलेज में, उसी मतलब टेम्पल में स्टार्ट करती है। वहाँ स्टार्ट करती है, वहाँ जो प्रीस्ट होते हैं, जो वहाँ रह रहे होते हैं, वो इस सावित्री को देख के बहुत ज़्यादा अच्छा फील नहीं कर रहे होते और उनकी नज़रें बहुत ज़्यादा रॉन्ग होती हैं इसकी तरफ। और वो सावित्री जब वहाँ रह रही होती है तो वो इन सब चीज़ों से परेशान हो जाती है, प्रीस्ट वगैरह लोग जो होते हैं उनसे भी परेशान हो जाती है। तो उसको फिर से रियलाइज़ होता है और उसको होम सिकनेस होने लगती है, उसको अपने घर की याद आने लगती है और उसको लगता है कि मैं इस इंडिपेंडेंट लाइफ से अच्छा है कि मैं अपने बच्चों के पास रहूँ, जा करके मैं अपने बच्चों के लिए अपनी ज़िंदगी गुजारूँ। मतलब उसको अपने बच्चों की बहुत याद आने लगती है, उसको लगता है कि अगर मैं ज़िंदा हूँ तो मैं अपने बच्चों के पास रहूँ, जैसे मैं यहाँ बर्दाश्त कर रही हूँ इतना मैं अपने बच्चों के साथ में भी बर्दाश्त कर सकती हूँ। उसको ऐसा लगता है क्योंकि बहुत ज़्यादा वो सफ़र कर रही है और उसको समझ में नहीं आ रहा है कि वो क्या करे, तो उसको लगता है कि मुझे जो है अगर मुझे सफ़र ही करना है तो मैं अपने बच्चों के लिए सफ़र करूँगी। तो वो जा कर के अपने घर वापस चली जाती है, अपने घर वापस चली जाती है और वहाँ पर जा करके जो उसका हस्बैंड होता है वो उसी तरीके का रहता है, वो कभी भी चेंज नहीं होता है। वो जब अपने घर जाती है बहुत ज़्यादा रेस्टलेस हो जाती है, बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। एट लास्ट वो डिसाइड करती है कि वो अपने घर जाएगी जहाँ पे उसके बच्चे और उसका हस्बैंड रहते हैं। जब वो वहाँ जाती है उस अपने हस्बैंड का वही बिहेवियर उसको फिर से मिलता है, मतलब वो कभी भी चेंज नहीं होता है क्योंकि उसको समझ आ जाता रमनी को कि जो एक औरत है उसको अब ससुराल के अलावा, उसको अपने घर के अलावा कहीं और वो नहीं रह सकती है। इस तरह की उसको फीलिंग आती है और रमनी को लगता है कि ये फिर से यहीं वापस आ गई है तो उसको ये लाइफ पसंद है और वो उसको उसी हेटफुल मतलब जिस तरह से वो रह रहा था और जो भी बिहेव उसके साथ कर रहा था वो अपना कंटिन्यू रखता है। और वो जो उसकी वाइफ होती है सावित्री, वो उस इन सब चीज़ों को बेयर करती रहती है। सो दिस वॉज द डार्कनेस which was prevailed in her life and she suffered all the things throughout her life. One more thing I want to tell you, this novel The Dark Room there is a description of Sariu River. And there are many novels in which we can see the description of Sariu River. So, I want you guys to tell me that how many novels of R.K. Narayan are there in which he gives the description of Sariu River. Please write it in the comment section below and I'll definitely answer your questions. And if you have any query or any doubt, you can put in the comment section below. So, that's it for today. I'll meet you very soon with a new video. Till then, keep studying, have fun with literature. Thank you.